أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم ما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. اے میرے باپ، میں ڈرتا ہوں کہیں آ لگے تجھ کو ایک آفت رحمان کی طرف سے، پھر تو شیطان کا ساتھی ہو جائے گا. تو کہا کیا تو پھرا ہوا ہے میرے معبودوں سے، یعنی میرے ٹھاکروں سے؟ اے ابراہیم، اگر تو باز نہ آئے گا تو تجھ کو سنسار کروں گا اور تو دور ہو جا میرے پاس سے ایک مدت تک. کہا سلامتی رہے تجھ پر، میں گناہ بخشواؤں گا تیرا اپنے رب سے، بے شک وہ مجھ پر مہربان ہے. اور چھوڑتا ہوں تم کو اور جن کو تم پوچھتے ہو اللہ کے سوا، اور میں بندگی کروں گا اپنے رب کی. امید ہے کہ میں اپنے رب کی بندگی کر کے محروم نہ رہوں گا. یعنی رحمان کی رحمت عظیمہ تو چاہتی ہے کہ تمام بندوں پر شفقت و مہربانی ہو، لیکن تیری بدعمالیوں کی شامت سے ڈر ہے کہ ایسے حلیم و مہربان خدا کو غصہ نہ آوے اور تجھ پر کوئی آفت نازل نہ کر دے جس میں پھنس کر ہمیشہ کے لیے شیطان کا ساتھی بن جائے، یعنی کفر و شرک کی مزاولت سے آئندہ ایمان و توبہ کی توفیق نصیب نہ ہو، اور اولیاء شیطان کے گروہ میں شامل کر کے دائمی عذاب میں ڈھکیل دیا جائے. عموماً مفسرین نے یہی معنی لیے ہیں. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، یعنی کفر کے وبا سے کچھ آفت آئے اور تو مدد مانگنے لگے شیطان سے، یعنی بتوں سے. اکثر لوگ ایسے وقت شرک کرتے ہیں، واللہ عالم. باپ نے حضرت ابراہیم کی تقریر سن کر کہا، معلوم ہوتا ہے کہ تو ہمارے معبودوں سے بدعقیدہ ہو گیا ہے، بس اپنے بد اعتقاد اور واعظ و نصیحت کو رہنے دے، ورنہ تجھ کو کچھ اور سننا پڑے گا، بلکہ میرے ہاتھوں سے سنسار ہونا پڑے گا. اگر اپنی خیر چاہتا ہے تو میرے پاس ایک مدت یعنی عمر بھر کے لیے دور ہو جا، میں تیری صورت دیکھنا نہیں چاہتا. اس سے پہلے کہ میں تجھ پر ہاتھ اٹھاؤں یہاں سے روانہ ہو جا. یہ رخصت یا متارکت کا سلام ہے، جیسے ہمارے محاورات میں ایسے موقع پر کہہ دیتے ہیں فلاں بات یوں ہے تو ہمارا سلام لو، اور دوسری جگہ فرمایا وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، معلوم ہوا اگر دین کے بعد سے ماں باپ ناخوش ہوں اور گھر سے نکالنے لگے، اور بیٹا ماں باپ ان کو میٹھی بات کہہ کر نکل جاوے، تو وہ بیٹیاں آپ نہیں. اس کو دوبارہ سن لیں. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، معلوم ہوا کہ اگر دین کے بعد سے ماں باپ ناخوش ہوں یعنی ناراض ہوں اور گھر سے نکالنے لگے، اور بیٹا ماں باپ کو میٹھی بات کہہ کر نکل جاوے، تو وہ بیٹا آپ نہیں ہوتا. امید ہے اپنے مہربانی سے میرے ماں باپ کے گناہ معاف فرما دے گا. حضرت ابراہیم نے استغفار کا وعدہ ابتدان کیا تھا، چنانچہ استغفار کرتے رہے. جب اللہ کی مرضی نے دیکھی تب موقوف کیا. یہ بحث سورہ توبہ میں گزر چکی ہے. میری نصیحت کا جب کوئی اثر تم پر نہیں بلکہ الٹا مجھے دھمکیاں دیتے ہو، تو اب میں خود تمہاری بستی میں رہنا نہیں چاہتا. تم کو اور تمہارے جھوٹے معبودوں کو چھوڑ کر وطن سے ہجرت کرتا ہوں تاکہ یکسو ہو کر اطمینان سے خدا واحد کی عبادت کر سکوں. حق تعالیٰ کے فضل و رحمت سے کامل امید ہے کہ اس کی بندگی کر کے میں محروم اور ناکام نہیں رہوں گا. غربت و بے کسی میں جب اس کو پکاروں گا
उधर से ज़रूर इजाबत होगी, यानी मेरी बात कबूल की जाएगी। मेरा खुदा पत्थर की मूर्ति नहीं कि कितना ही उसको चीखो चिल्लाऊँ सुन ही न सके। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अपने वालिद के साथ मुकालमा चल रहा है, कितने शफ़क़त भरे अंदाज़ में बाप को समझा रहे हैं, क्या मेरे अब्बा आप ऐसे बुतों के परस्तिश क्यों करते हो जो न सुन सकते हैं न देख सकते हैं न तुम्हारे कुछ काम आ सकते हैं। वो काम क्या है? उस पर अगर मक्खी बैठे या उसका खाना जो उसके भेंट चढ़ाया जाता है कुत्ता लेकर भागे, तो ये अपने उस खाने की भी हिफाजत नहीं कर सकते तो दूसरे को नफा नुकसान क्या पहुंचा सकते हैं। और फिर फरमाया कि अब्बा जान, मेरे पास जो इल्म आया है वही इलाही के ज़रिए से, वो आपके पास नहीं आया, लिहाजा तुम मेरे राह पर चलो, मेरी बात मानो, मैं तुमको सीधा रास्ता बतलाऊँगा। कहा अब्बा जान, शैतान की परस्तिश मत करो, क्योंकि शैतान तो रहमान का नाफरमान है, और उस अजली दुश्मन और उस नाफरमान से आप दोस्ती कैसे गांठते हो। और इन सब के बाद फरमाया कि अब्बा जान, अगर आप मेरी बातें नहीं मानते तो मुझे इस बात का डर लग रहा है कि अल्लाह ताला की तरफ से कोई आफत और मुसीबत तुम पर ना पड़े और फिर तुम शैतान के वली बन जाओ। और शैतान के वली बनने का मतलब ये है कि जब तुमने तौहीद के रास्ते को ठुकरा दिया, शिर्क व कुफ्र को इख्तियार किया, तो ये मुजावलत कुफ्र यानी शिर्क व कुफ्र में पढ़ने की वजह से तुम शैतान के दोस्त बन गए और रहमान के नाफरमान हो गए, जिसका नतीजा ला मुहाला ये होगा कि अल्लाह का गैज़ व गज़ब तुम पर नाजिल होगा और तुम अल्लाह के लानत के मुस्तहिक होगे। इन तमाम मोहब्बत भरी शफ़क़त भरी बातों को सुनने के बाद बाप ने कहा, राग़िब अंत अना आलिहत या इब्राहिम, कि इब्राहिम तू मेरे बुतों से बदअक़ीदा हो गया है क्या? अजीब व गरीब बातें कर रहा है, कान खोल कर सुन ले, अगर तो अपने सकीदे से बाज नहीं आया तो मैं तुझको रजम करूँगा यानि पत्थर मार मार कर हलाक करूँगा, संसार करूँगा, और अगर ऐसा नहीं है तो तू मेरी निगाहों से उझल हो जा और एक मुद्दत दराज यानि उम्र भर के लिए मुझसे चला जा, जिसको अपने इलाके में कहते हैं अगर तेरा यही हाल है तो तू मुँह काला कर कहीं चला जा, मैं तुझको देखना भी नहीं चाहता। तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सुना तो फरमाया ठीक है, सलामती हो तुम पर, यानि रुखसती का सलाम, अगर ठीक है ऐसा है तो ठीक है सलाम, मैं जा रहा हूँ। उसके बावजूद भी फरमाया मैं तुम्हारे लिए अपने रब से मगफरत करूँगा, बेशक मेरा रब तो बड़ा मेहरबान है। लेकिन पहले तफसील गुजर चुकी है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने मुशरिक बाप के लिए उस वक्त तक इस्तग़फ़ार किया था जब आपको मालूम नहीं था कि मुशरिकीन के लिए इस्तग़फ़ार करना मना है। कुरान ने बयान किया फ़लम्मा तबय्यना लहु अन्नहु अदुव्वुन लिल्लाहि तबर्रअ मिन, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर यह बात वाज़ेह हो गई कि वो अल्लाह का दुश्मन है तो बाद में कभी उसके लिए इस्तग़फ़ार नहीं किया। चुनांचे यह क़ानून है कि किसी मोमिन को अपने मुशरिक माँ बाप के लिए मगफ़रत तलब करने की इजाज़त नहीं है, हाँ अलबत्ता हिदायत की दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह उनको हिदायत अता फरमा, क्योंकि मगफ़रत के लिए ईमान शर्त है। कुरान ने साफ़ फरमाया इन्ना अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिह व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, अल्लाह शिर्क को माफ़ नहीं फरमाएंगे, उसके अलावा जिस जुर्म को चाहेंगे माफ़ फरमाएंगे। उसके बाद फरमाया कि ठीक है मैं तुमको छोड़कर चला जा रहा हूँ और उन बुतों से भी बेजारे के इजहार करता हूँ जिनको तुम अल्लाह ताला के अलावा पुकार रहे हो, और मैं तो अपने रब ही को पुकारूँगा, मुझे यकीन कामिल है कि मैं अपने रब की बंदगी करके कभी भी महरूम नहीं हो सकता, क्योंकि मेरा रब मिट्टी पत्थर का बना हुआ नहीं है जो न सुनता हो न देखता हो, बल्कि मेरा रब तो समी व बसीर है, हकीम व अलीम है, अला कुल्ले शैइन क़दीर है, सुनता है जानता है देखता है हर चीज़ पर कादिर है, भला मैं उसको पुकार कर कैसे महरूम रह सकता हूँ। चुनाचे जब अपने कौम से जुदा हुए और उन बुतों से बेजारी का इजहार किया तो फिर अल्लाह तबारक तआला की मदद व नुसरत उनके शामिल हाल रही। यहाँ पर हज़रत शाह साहब ने एक मसला बयान फरमाया कि अगर कोई नौजवान अपने माँ बाप के सामने अल्लाह की वादानियत को अल्लाह के दीन को पेश करे और माँ बाप नाराज़ होकर उसको कह दे कि तू मेरे पास से चला जा, तो इसको आँख करना नहीं कहते। आँख का मतलब यह है कि कोई औलाद नाफरमान और बदमाश हो और माँ बाप उसको आँख कर दे, तो वो ज़ाहरी बात है कि वालिदैन के
हुकूक से दस्तबरदार हो जाता है, उसको मीरास वगैरह से भी हिस्सा नहीं मिलता। तफसील किताब फ़िक़ा में मौजूद है। लेकिन यहाँ पर जो नाराज़गी हो रही है वो दीन की वजह से है। लिहाजा माँ बाप अगर ला कहें कि तेरा हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं, तो उससे ताल्लुक़ ख़त्म नहीं होगा। वजह उसकी ये है कि ला ताअत अल मखलूक़िन फ़ी मासियत अल खालिक। हम पर दो हक़ हैं, एक माँ बाप का और दूसरा अल्लाह का। और ज़ाहरी बात है कि अल्लाह का हक माँ बाप के हक़ से बहुत ज़्यादा बड़ा हुआ है। उसने सलूक करना तो और चीज़ है, लेकिन जहाँ भी अल्लाह की नाफरमानी हो उस सूरत में माँ बाप के फरमा बरदारी करने की कतान इजाज़त नहीं है। हत्ता के फरमा व इंजा हदा का लन तुशरे कभी माँ लैसल कभी इल्म। अगर किसी के माँ बाप इस बात का हुक्म दें कि तू अल्लाह के साथ शिरक कर जिसके तेरे पास कोई इल्म और सनत नहीं है, तो इस मामले में तो उनकी बात मत मान। फिर भी उसके बावजूद हुस्ने सलूक तो कर, तो हुस्ने सलूक करना और चीज़ है और बात का मानना और है। और क़ुरबान जाइए, साहबे कराम ने इसका हक़ अदा कर दिया। सिद्दीक़ अकबर के एक बेटे जिनका नाम अब्दुलरहमान था, वो पहले मुशरिक थे। एक जंग के अंदर बाप के मुकाबले आए और कहने लगे, अब्बा जान आप मेरे तलवार के ज़द में आ गए थे, लेकिन मैंने बाप है समझ कर छोड़ दिया। बाद में उन्होंने ईमान लाया। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाने लगे, वो तेरा ज़ौक़ था, अगर तू मेरी तलवार के ज़द में आता तो मैं ये नहीं देखता कि तू मेरा बेटा है, बल्कि देखता कि अल्लाह और उसके रसूल का दुश्मन है, तो मैं तुझे हरगिज़ नहीं बख्शता था। इसलिए सहाबा इकराम का अल्लाह ने वो मकाम अता फ़रमाया। खुलासा इन तमाम बातों को ये निकला कि सबसे बड़ा अल्लाह का हक़ है। उसके लिए चाहे वालदैन को छोड़ना पड़े, घर बार बीवी बच्चों को छोड़ना पड़े, लेकिन ईमान को सलामत रखना ये सबसे बड़ी ज़रूरत है। यही वजह है कि हुकूक़ में यही तरतीब है, सबसे बड़ा हक माँ बाप का अल्लाह का, उसके बाद माँ बाप का, उसके बाद उस्ताद का। और हज़रत थानवी लिखते हैं, चौथे नंबर पर शेख का हक़ है। बाज़ मरतबा लोग इतना गुलू करते हैं शेख के हकूक़ में कि माँ बाप की भी बात उस सूरत में नहीं मानती, बेवकूफ़ी है। अल्लाह ने मराहिल और दर्जात बनाए हैं। सबसे बड़ा हक़ किसका? अल्लाह तबारक तआला का, उसके बाद माँ बाप का, तीसरे नंबर पर उस्ताद जिससे हम इल्म दीन सीखते हैं, और चौथे नंबर पर शेख का। और हर एक को उसका अपना मरतबा देना चाहिए। अल्लाह तबारक तआला की करोड़ों रहमत नाजिल हो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, जिन्होंने तौहीद का डंका बजाने के लिए ये सारी क़ुरबानियाँ पेश की हैं। इसीलिए तो अल्लाह तबारक तआला ने हज़रत इब्राहिम को मकाम खुल्लत अता फ़रमाया है। सुबहानल्लाह वबिहम्दी सुबहानक अल्लाहुम्मा वबिहम्दिक वनशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुक वनतूबु इलैक।